मेरे पास तलवार वाली कैंडी है और मेरे पास ड्रैगन वाली, लेकिन मेरे पास तो 2 खाली बाटल है। अरे वाह, तू तो अभी भी भिखारी है। क्यों रे भिखारी, तू ला सकता है हम लोगों की तरह कैंडी? ठीक है, तुम लोग यहाँ से जाना नहीं, देखना हम भी लाएंगे तुम्हारी तरह कैंडी। अंकल मेरे पास पैसे नहीं हैं, आप ये पानी की बोतल लेकर मुझे भी खाने वाली कैंडी बना दो। ठीक है बेटा, आप हमारे वीडियो को लाइक करने के लिए सभी भैया से बोल दो। ठीक है अंकल, ये सभी भैया आपके वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है बेटा, हम तुम्हें एक अच्छा सा कैंडी बना के दे रहे हैं। बेटा हम तुम्हें ऐसी कैंडी बना के देंगे जिसे तुम्हारे दोस्त कभी नहीं देखे होंगे। ये लो बेटा, तुम्हारी कैंडी बन के रेडी हो गया। थैंक्स अंकल। ये देखो मेरी वाली कैंडी। वाह।